फ्रेंड्स, आपके साथ मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त। जिस धरती पर आज हम सब रह रहे हैं, उस धरती पर करोड़ों साल पहले डायनासोर का राज था। लेकिन क्या आप जानते हैं, डायनासोर्स को भी सर्दी, खांसी और जुकाम हुआ करता था। आज ब्रेन बिल्डर इसी रहस्य से पर्दा उठाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। डायनासोर के बारे में हम सब जानते हैं। करोड़ों साल पहले ये डायनासोर धरती पर रहते थे। कोई बड़ा डायनासोर था तो कोई छोटा और कोई उड़ने वाला। लेकिन डायनासोर का एक रहस्य ये भी है कि इन्हें भी सर्दी, खांसी और बुखार होता था। डायनासोर फॉसिल पर दुनिया के कई बड़े वैज्ञानिकों ने रिसर्च की है और इन रिसर्च से ये पता चलता है कि इन जीवों को अर्थराइटिस और कैंसर जैसी बीमारियां भी होती थी। साइंटिफिक जर्नल में भी इसको लेकर एक रिपोर्ट छपी थी, जिसमें कहा गया था कि डायनासोर को भी जुकाम, खांसी और बुखार होता था। वैज्ञानिकों के अनुसार डायनासोर फेफड़ों में होने वाले संक्रमण से काफी परेशान रहते थे। दोस्तों, वैज्ञानिकों को इन बीमारियों के सबूत डॉली नाम के एक डायनासोर के फॉसिल में मिले थे। ये फॉसिल जुरासिक पीरियड का है। 15 करोड़ साल पहले जीवित ये डायनासोर शाकाहारी था और सारोपॉड्स प्रजाति का था। यह डायनासोर करीब 18 मीटर लंबा था और इसकी गर्दन भी लंबी थी। 15 साल की उम्र में डायनासोर डॉली की मौत हो गई थी। इसका फॉसिल पहली बार अमेरिका के मोंटाना में 1990 में पाया गया था। अमेरिका के मोंटाना में स्थित ग्रेट प्लेन्स डायनासोर म्यूजियम के डायरेक्टर डॉक्टर कैरी की टीम ने डायनासोर डॉली की गर्दन की हड्डियों को जांचा था। इनमें से 3 हड्डियों का आकार कुछ अलग था। ये वो हड्डियां थी जो डायनासोर के सांस तंत्र से जुड़ी हुई थी। जब इसका सीटी स्कैन किया गया तो पता चला कि डॉली के फेफड़ों में संक्रमण फैलने के बाद वह हड्डियों तक पहुंच गया था। रिसर्च में इस रहस्य से भी पर्दा उठा कि संक्रमण के दौरान डायनासोर को इंसान की तरह ही खांसी, छींक और बुखार आया होगा। तो देखा आपने, डायनासोर्स भी बीमार होते थे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारी फैमिली का हिस्सा जरूर बनिए। हमारे चैनल ब्रेन बिल्डर को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाइए ताकि इसी तरह की नॉलेज भरी वीडियो आपको मिलती रहे। धन्यवाद।